जैसे जैसे साल बदल रहा है लोगों के सीखने के स्टाइल और बदल रहे हैं। 2026 में पास में बेटे को पता नहीं चलता कि भाई छींका है, और 2010 में अच्छे हाँ भाई पता चल रहा है कि हाँ छींका है बंदा। तो भाई 1900 में मतलब पहले के टाइम में हमारे हमारे तो क्या हमारे बाप दादा के वही ऐसे छींकते थे वो, अच्छे! पूरा मोहल्ला हिल जाता था, गांव गांव दूर दूर तक पता चलता है भाई यहाँ छींका है।